दोस्तों, किस गियर में आपको गाड़ी चलानी चाहिए ये आपकी स्पीड पर निर्भर करता है। हम सभी जानते हैं कि हमें गाड़ी की जो स्पीड है उसके आधार पर अपने गियर को लगाना चाहिए, क्योंकि अगर गाड़ी कहीं तक भी नॉकिंग करती है तो उसका सीधा इम्पैक्ट पड़ जाता है हमारी गाड़ी के इंजन पर। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए तो आपको पता रहेगा कि आपको गाड़ी की स्पीड जो है कितनी रखनी है और कितनी स्पीड पर आपको अपनी गाड़ी के गियर जो है चेंज करने हैं, या तो अप करने हैं या डाउन करने हैं। इस वीडियो में पूरी तरीके से ऑटोमेटिकली दिखाया गया है। मैं अपना गाड़ी का मीटर और गाड़ी का जो डिस्प्ले है वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। गाड़ी खुद बताएगी आपको कि अब आप गियर शिफ्टिंग कर लीजिए। बड़ी बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आपके लिए बहुत काम की होने वाली है। तो बिना किसी देरी के अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करके अपने सभी दोस्तों के साथ में उनकी नॉलेज को भी बढ़ा दीजिए। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। बस अपनी नज़रें जो हैं ओडोमीटर से बिल्कुल भी मत हटाइएगा। Forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. On to the place where all this began. Just start again. Won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never. तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि कितनी स्पीड पर आपको गियर शिफ्ट करनी चाहिए या फिर कितनी स्पीड पर आपको कौन सा गियर लगाना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो को तो अधिकतर अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि अगर आपको पता है इसका मतलब ये नहीं है कि उनको भी इस बारे में पता है कि कौन सी स्पीड पर आपको कौन सा गियर लगाना चाहिए। दोस्तों, इसका सीधा इम्पैक्ट पड़ जाता है आपकी गाड़ी के एवरेज पर। जी हाँ, अगर आप हाई स्पीड पर अपना गियर शिफ्ट नहीं करते हैं और उसको लो गियर में यानी कि पहले या दूसरे गियर में या तीसरे गियर में चलाते हैं और आपका आरपीएम 3000 से ऊपर या 3000 तक भी होता है, तो कहीं ना कहीं आपका गाड़ी का एवरेज जो है वो बहुत कम हो जाता है और फिर सीधे सीधे शिकायत होती है यार हमारी गाड़ी तो एवरेज देती नहीं है। तो दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि कौन सी स्पीड पर आपको कौन सा गियर शिफ्ट करना है। तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है, ये मैं आपको लिख के देता हूँ। बस अपने दोस्तों को भी जरूर भेजिए, क्योंकि उनको भी ये पता होना चाहिए कि सही गियर शिफ्टिंग किस स्पीड में होनी चाहिए।